बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजीनियर उस्मान बीसीसी इंजीनियर के प्लेटफार्म से ये मेरी 8 मरले की साइट है जो कि कोली बुट्टा सियालकोट में वाक़िया है। फ्रंट एलिवेशन का काम हमने स्टार्ट कर दिया, कुछ पोडिंग का काम करना था वो भी मुकम्मल हो गया है। फ्रंट एलिवेशन की सारी चुनाई हमने बाहर से लगवाई है ताकि सफाई बाहर आए और बिल्डिंग स्ट्रक्चर के दरमियान ही प्यारी लगे। काम के आगाज़ में बिल्डिंग का मैप और इसकी सेटिंग आपके साथ शेयर की गई थी। चुनाई का काम माशाल्लाह हमारा मुकम्मल हो चुका है और शटिंग के काम का आगाज़ करने लगे हैं। उससे पहले फ्रंट एलिवेशन में पैरापेट, टेपर और कुछ पोडिंग का काम था वो हमने मुकम्मल किया है ताकि फ्रंट एलिवेशन का काम भी साथ साथ मुकम्मल होता जाए। चुनाई के काम में बाहर वाली दीवार और मेन दीवार 9 इंच की लगवाई है। पार्टीशन के तौर पर इस्तेमाल होने वाली दीवार 4 इंच की है। बाहर वाली दीवार और मेन दीवार हमेशा 9 इंच की रखनी चाहिए। दरवाज़ों और खिड़कियों की जगह लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए बीम इंस्टॉल किया गया है। छत की जो हाइट है वो 11.5 फीट रखी गई है। इस घर के अंदर 3 बेडरूम, हर बेडरूम को अटैच वाशरूम, किचन, हॉल और स्टेयर लॉबी को डिज़ाइन किया गया है। हॉल, एक बेडरूम और स्टेयर लॉबी के सामने खूबसूरत बालकोनी को डिज़ाइन करेंगे। बालकोनी की खूबसूरती में इजाफा करने के लिए कॉर्नर विंडो डिज़ाइन की गई है। 9 इंच की दीवार में 1:6 की रेशो का मसाला इस्तेमाल किया गया है और 4 इंच की दीवार में 1:4 की रेशो का मसाला इस्तेमाल किया गया है। स्टेयर लॉबी में जो स्टेयर है वो 4.5 फीट चौड़ाई में रखेंगे। हर स्टेप का राइज़र 7 इंच और जो ट्रेड है वो 11 इंच रखेंगे। ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो हमने आपके साथ शेयर की है। हमारे बीसीसी इंजीनियर चैनल को यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब और लाइक करें, वीडियो को शेयर करें ताकि हमारे नए और पुराने प्रोजेक्ट की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। ये फ्रंट में स्लोप का काम है जो मुकम्मल किया जा रहा है। ये बहुत प्यारी माशाल्लाह स्लोप है जिसके ऊपर टाइल वर्क किया जाएगा। फ्रंट से इसका एलिवेशन बहुत प्यारा नज़र आएगा। इसकी दूसरी साइड से मैं आपको इसका थोड़ा सा व्यू चेक करवाता हूँ।